हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। मैं नवल आप सभी का स्वागत करता हूं अपने नवल टेक यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे कि सीलिंग फ़ैन का जो बेयरिंग होता है वो कैसे चेंज होता है। वो एकदम ही सिंपल स्टेप में आज हम बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये जो फ़ैन है ये कस्टमर का कहना है कि ये बहुत तेज़ आवाज़ कर रहा है, मतलब इसके अंदर से बहुत तेज़ खरखराहट की आवाज़ आ रही है। तो फ्रेंड्स, इसका ये जो फॉल्ट है ये बेयरिंग फॉल्ट है, बेयरिंग से इसकी आवाज़ है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा इसमें से जंग निकल रहा है बेयरिंग से, बहुत ही पुराना ये बेयरिंग हो गया है। तो आज हम इसी को चेंज करके आपको दिखाएंगे कि इसको खोल के कैसे इसको चेंज करना होता है। फिर तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसमें थोड़ा सा हम ऑयल डालेंगे। मोबिल डाल दीजिए या फिर कोई और भी ऑयल आपके पास है तो आप डाल सकते हैं, ताकि ये जो हमारा राड है ये आसानी से निकल जाए। इसमें हम चलिए ऑयल डाल के निकालते हैं इसको। फ्रेंड्स, इसमें ऑयल डाल के करीब 5 से 6 मिनट तक इसको छोड़ दें, ताकि इसमें अच्छे से ये अंदर चला जाए ऑयल। उसके बाद आप इसको निकालेंगे तो ये इसे ईजिली निकल जाएगा। तो हम उसके बाद क्या करेंगे, इसको हम पहले खोल लेंगे। इसको हैमर की मदद से इसको थोड़ा सा ठोक देंगे, निकल जाए। ये निकल गया फ्रेंड्स। उसके बाद हम ये जो तार पर इसको हम निकाल लेंगे बाहर। उसके बाद देखिए ऐसे करके इसको हम निकाल लेंगे। एकदम देखिए फ्रेश वाइंडिंग है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। कस्टमर का कहना था ये हमारा आवाज़ कर रहा है, तो उसके लिए हम ये बेयरिंग इसका चेंज कर रहे हैं। और आप देख सकते हैं इसका बेयरिंग एकदम ख़राब हो चुका है, इसमें प्ले भी है, आवाज़ आ रहा है। तो चलिए ये जो बेयरिंग है इसको हम निकाल के दिखाते हैं आपको ये कैसे निकलता है। इस पे 3 स्क्रू दिए गए हैं, 1 2 3। इसको खोलेंगे तभी ये बेयरिंग निकलेगा। इसको खोल लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, ये हम एक इतना बड़ा लोहा लेंगे, कोई छोटा सा बोल्ट हो, जिसकी मदद से ऐसे रख के इस पर हम थोड़ा सा भी ठोकेंगे, निकल जाएगा बेयरिंग। आप देख सकते हैं निकल गया। ये हमारा पुराना वाला बेयरिंग है। इसमें ये देखिए एकदम ख़राब हो चुका है, इसमें प्ले हो गया है और ये आवाज़ भी कर रहा है बहुत ज़्यादा। इसको हम साइड में कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये इस वाइंडिंग स्टेटर को निकाल लेंगे बाहर, निकाल के इसको हम साइड में रख देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स, ये जो पंखा ये एक बेयरिंग का पंखा है। ये जो आप देख रहे हैं इसमें नीचे ये बूस्ट लगा हुआ है। इसमें सिर्फ एक ही बेयरिंग रहेगा, वो जिसका नंबर है 6202। ये 6201 की जगह यहाँ पे ये बूस्ट लगा हुआ है। और सभी पंखों में अधिकतर इस टाइम जो फ़ैन आ रहे हैं सभी 90% फ़ैन में ये आपको बूस्ट नहीं मिलेगा, दोनों में बेयरिंग रहेगा। तो चलिए इसको तो चेंज करना नहीं है। और ये हमारा जो बेयरिंग है ये इसमें प्ले था, इसी की वजह से ये आवाज़ आ गया था पंखे में। इसको हम चेंज करके आपको दिखा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, हमने एक नया बेयरिंग ले लिया है। जो हमने पुराना वाले बेयरिंग निकाली थी उसको निकाल के उसी जगह पे ये हम 6202 नंबर का ये जो बेयरिंग है इसको हम इसी पे लगा देंगे हैमर की मदद से धीरे धीरे। आराम से बैठ जाएगा। फ्रेंड्स, हमने इसका बेयरिंग जो था वो चेंज कर दिया है बिल्कुल ही आसानी से। आप भी कर सकते हैं अपने घरों पे। तो इसको हम चलिए फिट करके हम दिखाते हैं। इन तीनों तारों को हम बीच में कर लेंगे पहले। उसके बाद हम इसको आराम से डालेंगे इसमें, ताकि ये वायर कटे ना। ध्यान दे कि बीच में रहे। इसका जो कसने वाला छेद है उसको पहले मिला लें बीचों बीच।
इसके बाद थोड़ा सा हैमर की मदद से बहुत ही आराम से इसको हम खींचेंगे ताकि ये फ्री हो जाए। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, एकदम भी आवाज़ नहीं है इसमें और एकदम स्मूथ चल रहा है फ़ैन, देख सकते हैं। तीनों तार में ये जो पीला वाला वायर है इसका ये कट गया है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, स्लीप पाइप जो होता है, स्लीप पाइप, ये आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। इसको थोड़ा अंदर तक हम ढकेल देंगे ताकि जो हमारा मुड़ा हुआ वायर है वहाँ पे कहीं टच ना हो, क्योंकि उसी जगह पे ये कटा हुआ है। ये आपका कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें कैपेसिटर लगा के इसको हम चेक करके दिखाते हैं। तो ये कनेक्शन जो है, ये कॉमन वायर को हम साइड में कर देंगे। इन दोनों वायर में कंडेंसर का कनेक्शन होगा। ये जो कॉमन वायर है इसको हम साइड में कर देंगे और एक वायर हम इसमें लगाएंगे। अगर हमारा फ़ैन उल्टा चला तो ये वाला वायर निकाल कर हम इस वाले कैपेसिटर के सिरे में लगा देंगे, तो हमारा फ़ैन सीधा चलने लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको हम चला के देखते हैं। तो ये कनेक्शन जो हमने किया है फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं ये जो कॉमन वायर है, एक वायर मैंने इसमें लगा दिया और दूसरा वाला पीले वाले वायर में। अब हम इसको चला के देखेंगे। ये वायर जो तीनों है इसको अलग अलग रखिएगा, ये किसी में टच ना हो। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ चल रहा है ये। इसका आवाज़ जो आ रहा था वो ख़त्म हो गया है और स्पीड भी बहुत अच्छा है इसका। तो फ्रेंड्स, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन और वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तब तक के लिए धन्यवाद।